ये देखिए दोस्तों, हमारे पास हायर की टॉप लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। दोस्तों इस मशीन को जब भी चला रहा हूँ तो इसके प्लस्टर से कुछ एक और अजीब तरीके से आवाज़ आ रही है। तो मैंने फिर इसको चेक किया तो देखा है कि इसका प्लस्टर जो है ढीला है, इसका स्क्रू। ठीक है दोस्तों, तो आइए इसको खोलते हैं और ये देखिए इसका वाटर इनलेट भी चल रहा है, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। केवल और स्पिन ड्रम भी इसका चल रहा है दोस्तों। इसमें केवल प्रॉब्लम आ रही है, इसके प्लस्टर से आवाज़ आ रहा है। ठीक है दोस्तों, तो मैंने जब चेक किया तो पता चला कि इसका जो है स्क्रू ढीला है, इसलिए आवाज़ आ रही है। तो इसको अब हम खोलेंगे और खोल के इसको टाइट कर देंगे बढ़िया से। ठीक है दोस्तों, तब ये मशीन चल जाएगी। मैंने इसके स्क्रू को बढ़िया से टाइट कर दिया है। अब आइए इसको फिर से चला के दिखाते हैं, आपको भी आवाज़ सुनाते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसकी आवाज़ में पहले से बहुत फ़र्क हो चुका है। आप थोड़ा सा पीछे वीडियो जाके देखेंगे, पीछे करके, तो आपको तब वाले आवाज़ में और अब वाले आवाज़ में अंतर ज़रूर महसूस होगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अगर ये प्लस्टर ढीला नहीं रहता था तो आवाज़ ऐसी नहीं आती थी दोस्तों। प्लस्टर ढीला था इसलिए आवाज़ ऐसे आ रही थी। तो मैंने उसको सही कर दिया दोस्तों। अब ये इसका कवर लगा के इस मशीन को हम जो है धुलने के लिए दे देंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, इसका कवर भी अब लग चुका है, स्क्रू का कवर जो था। अब हम इस मशीन को एक बार स्पिन मोड में भी डाल के चेक करेंगे दोस्तों, इसका स्पिन चलता है कि नहीं। ये मैंने ऑलरेडी स्पिन मोड में डाला हुआ है। अभी देखिए स्पिन चल रहा है कि नहीं, आपको भी पता चल जाएगा दोस्तों। अगर स्पिन भी चल रहा है तो इसका मतलब ये मशीन सही है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, अब इसका स्पिन भी चल गया है। इसका मतलब इस मशीन में अब कोई दिक्कत नहीं है, अब ये मशीन चलेगी बढ़िया से। दोस्तों ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे फेसबुक चैनल को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।